तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Redmi Note 8 Pro में डायल पैड साउंड को टर्न ऑफ कैसे करते हैं। जैसा कि अभी देख सकते हैं कि साउंड है, तो इस साउंड को बंद कैसे करेंगे। तो सिंपली हम जाएंगे सेटिंग में जाने के बाद साउंड एंड वाइब्रेशन, उसके बाद नीचे जाएंगे हम एडिशनल सेटिंग, और यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारा ऑप्शन है। डायल पैड टोन्स, टैप साउंड, स्क्रीन लॉकिंग, स्क्रीन शॉट साउंड एंड डिलीट साउंड। तो सिंपली हम डायल पैड टोन्स डिसेबल कर देंगे, देन बैक। अब देख सकते हैं आप साउंड बिल्कुल भी नहीं है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी हो। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू।